अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से हो। जैसे कि आप जानते हैं मैं आपका मिस्टर ट्यूब स्टार्ट करने के लिए एक अच्छी सी वीडियो लेके हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं मैं आजकल थोड़ी सी मसरूफियत है, दुकान पर शॉप रहता हूँ, उसकी वजह से मसरूफ़ होता हूँ। आगे से मैं फुल कोशिश करूँगा आपको टाइम पर वीडियो मिले और आप अच्छे अच्छे कमेंट करें और वीडियो देख के आप लाइक फॉलो और मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलना और कमेंट में आप लाजमी बताया करो आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।